कहानी एक तोते के गिर्द घूमती है जो रोज़ाना चोरी करके बहुत अमीर हो जाता है और सुबह खूब जश्न मनाता है। पार्टी करने के बाद तोता दोबारा मेहनत से अपने काम में लग जाता है, जिसका मकसद जहां भी मुर्गी के चूजे मिले उन्हें पकड़कर अपनी कंपनी में ज़बरदस्ती काम करवाना होता है। लेकिन एक दिन जब वो चूजे ढूंढ रहा होता है तो एक जाल में फंस जाता है। किसान और मुर्गियां फौरन वहां पहुंच जाते हैं और किसान तोते को मारकर इससे सच उगलवाने की कोशिश करता है। इस दौरान मुर्गी पुलिस को बुलाती है जो आकर तोते को गिरफ्तार कर लेती है। अब जेल में कैद तोता अपने हाल पर रोता है और फरियाद करता है। तोता जेल में रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।